हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूँ आप अच्छे होंगे। दोस्तों, ये K8 का वायरलेस माइक है। देखिए, आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। इसको मैंने परचेज किया है फ्लिपकार्ट से। ये इसकी इनवॉइस है। तो चलिए दोस्तों, ये जो आप सुन पा रहे हैं मेरी आवाज, ये इसी K8 माइक की है। दोस्तों, मैंने शॉर्ट वीडियो बनाता था, तो उसमें थोड़ा बहुत इको नॉइज ऑब्जर्व होती थी। वीडियो रिकॉर्डिंग में हमको थोड़ी दिक्कत आती थी, इसीलिए मैंने ये K8 का सस्ता माइक परचेज किया। सस्ता है लेकिन अच्छा है। देखिए कितने दिन चलता है। दोस्तों, अगर आप भी परचेज करना चाहते हैं तो जरूर खरीदिए। यह इसका OTG है दोस्तों। इसकी रिकॉर्डिंग रेंज 20 मीटर है। आप ज्यादा से डिस्टेंस में अगर रहेंगे तो इसकी वॉइस रिकॉर्ड नहीं होगी।